अभिषेक, तो यार ये है एक्स ब्लेड होंडा की, आप देख सकते हो। तो यार इसके अंदर है ना टैपिट की आवाज़ आ रही है, तो आज हम टैपिट टाइट करना सिखाएंगे। अगर हो सके तो यार हो सकता है टाइमिंग किट भी डालना पड़ जाए, तो यार खोलने के बाद ही पता चलेगा वो तो कि टैपिट का काम करना है या फिर टाइमिंग किट डालनी है। तो मैं आपको एक बार इसका साउंड सुना देता हूँ कि इसकी साउंड कैसे आ रहा है, टैपिट की आवाज़ कैसे आ रही है। मैं सुना देता हूँ एक बार आपको। ये गाड़ी न्यूट्रल पे है अभी और स्टार्ट करेंगे अब। तो यार इसमें आप देखना रेव करेंगे तब हल्का हल्का सुन सकते हो। तो यार इसमें ना टैपिट की आवाज़ आ रही है। आप चेक करते हैं टैपिट की आवाज़ है या वो टाइमिंग किट की आवाज़ है। अगर टाइमिंग किट डालना होगा तो टाइमिंग किट डलेगा, नहीं तो टैपिट सेट करके काम चल जाएगा। तो टैपिट सेट करेंगे। तो खोलते हैं टंकी वंकी इसकी सब कुछ। तो यार ये पार्ट खुल चुका है। अब इसको हम साइड में रख देंगे और आगे ये 10 नंबर के 2 बोल्ट और हैं, इनको खोलेंगे। यहाँ से 10 नंबर के बोल्ट खोले, यहाँ से एलंकी के 4 या 5 की एलंकी लगेगी, उसके बोल्ट खोल दिए। अब इससे खोलेंगे 10 नंबर ये प्लस के बोल्ट। ये बोल्ट भी खोल चुका है। ये बोल्ट थोड़ा सा हार्ड है इसलिए खुल नहीं रहा। इसको भी खोलेंगे यार। अब हमने टंकी और सीट सब खोल दिए हैं, तो हम इसके टैपिट टाइट करेंगे और सेट करेंगे। अगर टाइमिंग किट डलेगी तो वो भी डाल देंगे। ओके, तो अब 4 बोल्ट खोलेंगे, 1 2 3 4 और 5 6। सबसे पहले अपन को हॉर्स पाइप के बोल्ट खोलने हैं, वो दिखा देता हूँ मैं आपको। ये रहे ये खोले हुए हैं हमने पहले से। तो ये ऐसे कैसे खोल लेंगे। अब 8 नंबर के 4 बोल्ट है, ये खोलेंगे। तो ये 8 नंबर के 4 बोल्ट हैं, अब इसको खोलेंगे। तो यार इसमें ये टोमी नहीं लगेगी, इसलिए हम दूसरा पानी से खोलेंगे इसको, रिंग पानी से खोलेंगे। यार हम अब रिंग पानी से 4 बोल्ट खोलेंगे, 1 2 वो 3 और एक ये 4 बोल्ट खोल लेंगे। तो यार रिंग पानी से ही खोलना है आपको, क्योंकि इसमें टोमी लगेगी नहीं यार। टोमी के लिए इसमें जगह नहीं है, इतनी जगह तो है, मतलब गाड़ी ऐसे मतलब कि असेंबल करिए कि यहाँ से ना आपको टच होगी टोमी, फिर आप लगा नहीं पाओगे टोमी को। अभी आपने वीडियो में देखा ही होगा, हमारे से भी नहीं लगी। तो बस अब हम इसको खोल लेंगे और टैपिट के ये कैप है, टैपिट कैप ऊपर आ जाएगी ऐसी कैसे। फिर मैं आपको लाइव वर्किंग भी दिखाऊंगा टैपिट की, लाइव वर्किंग कैसे स्टार्ट होती है, कैसे क्या है, मतलब सब कुछ असेंबली समझाऊँगा आपको। ये बोल्ट भी खोलेंगे। तो सारे बोल्ट खुल चुके हैं। अब हम इसको टैपिट को कैप को खोलेंगे। थोड़ा सा पानी की हेल्प से खोलना पड़ेगा आपको। इसको थोड़ा सा आपको ठोकना पड़ेगा ऊपर से, थोड़ा साइडों में, फिर ये ओपन हो जाएगा आराम से इजीली। तो अब हम इसको पेचकस से ठोक रहे हैं साइडों में से, साइड वॉल्स पे, जिससे क्या है ये इजीली ओपन हो जाएगा। ये क्या है पहली बार खुल रहा है ना, इसलिए आपको इतना दिक्कत आ रही है, बाकी वैसे आती नहीं है दिक्कत। तभी इजीली ओपन हो जाएगा। तो बस यार ये ओपन हो चुका है। तो ये आपको रबड़ रिंग है, ये संभाल के रखनी है। ओके, तो हम इसके चेक करेंगे। अगर टैपिट लूज़ होंगे तो टैपिट टाइट कर देंगे। अगर टाइमिंग चेन ख़राब होगी तो फिर टाइमिंग चेन किट ही डलेगा पूरा। ओके, तो यार आपने देखा अभी लाइव कैसे वर्किंग करते हैं। अब यार हम इसको टाइट करेंगे, इसमें बहुत ज़्यादा प्ले है। और यहाँ से देखा था आपने, यहाँ से ऑयल
यहाँ से ऊपर आ रहा था, जिससे क्या है टैपिट पूरे ऑयल पूरा सर्कुलेट होता रहे नीचे से ऊपर तक। तो अब हम इसको टाइट करेंगे। टैपिट को टाइट करने के बाद में वापस कस देंगे। टैपिट की आवाज़ चेक करेंगे कि आवाज़ तो नहीं आ रही ना। यार आपको कैसे पता चलेगा कि टैपिट में प्ले है या नहीं है? तो आपको ये दिख रहा होगा यहाँ पे एक मार्क, यहाँ पे ये देखिए, मैं एक बार यार दिखाता हूँ किसी चीज़ से। ये देखो, इससे देखिए आप, यहाँ पे एक मार्क दिख रहा होगा, यहाँ पे एक माइनस का मार्क है और एक यहाँ पे माइनस का मार्क है। आपको इन दोनों को इक्वल रखना है इस पोजीशन में रखना है। उसके बाद में देखना है टैपिट में कितनी प्ले है। तो आप देखना यार, आवाज़ सुनना आवाज़, ये देखो कितनी प्ले है यार इसके अंदर, दिख रहा होगा आपको। इसमें थोड़ी सी कम है और इसमें तो बहुत ही ज़्यादा प्ले है। अब हम इसको टाइट करेंगे फिलर कैप के ये ओके, इसको लगा के और 10 नंबर के पानी से हम इसको टाइट करेंगे। अब देखना आप कैसे टाइट करते हैं। ये अपन ने 10 नंबर का पाना लगाया, ओके। ये अपन ने इधर की तरफ घुमाएंगे इसको, राइट हैंड साइड की तरफ आपको इसको खोलना है। खोलने के बाद में इसके अंदर आपको ऊपर ये स्पेशल पाना लगाना है। पाना दिखाना भाई एक बार। ये ऐसा पाना आएगा यार, वो आपको मैकेनिक की शॉप पे ही मिलेगा, यहाँ आपको बाहर से लाना पड़ेगा, ओके। तो अब इसको खोल के और हम फिर लेफ़्ट हैंड की तरफ घुमाएंगे इसको, और ये हो गया टैपिट टाइट इधर का। अब इसमें देखना, अब मैं दिखाता हूँ आपको इसमें कितना अंतर आया। पहले देखते आप कितनी प्ले थी, अब देखना। अब देखो ख़त्म हो गई है प्ले एकदम। अब देखो मुझे दम लगाना पड़ रहा है प्ले लाने के लिए। अब नहीं है इतनी प्ले। अब इस वाले के साथ भी ऐसे ही करेंगे। अब इसको पहले खोल लेंगे राइट हैंड साइड की तरफ, फिर उसके बाद में ये स्पेशल टूल लगाएंगे ऊपर की तरफ और फिर इसको टाइट कर देंगे। तो अब दोनों टैपिट हमने टाइट कर दिए हैं। अब हम बॉक्स वापस इसको कसेंगे और चेक करेंगे अगर टैपिट की आवाज़ आए। इसे फिलर गेज कहते हैं एकदम। ये देखो एकदम ऐसे पतली पत्ती की तरह आती है एकदम, ये ओके। ये बहुत स्पेशल टूल है, काम का टूल है। अब इसको है ना लगा के मैं बताता हूँ कि आपको कैसे चेक करना है कि ये सही है या नहीं है। अगर ये इसके अंदर जा रहा है ना ईजीली, ओके, ये इसके अंदर अगर जा रहा है ना ईजीली, तब तो सही है ये। एक बार मैं दिखाता हूँ आपको कैसे, ये देखना आप। अगर ये इसके अंदर जा रहा है ना ईजीली, इनके बीच के अंदर जा रहा है ना टैपिट और इसके बीच के अंदर, तब तो ये सही है। और अगर नहीं जा रहा है तो फिर यार आपने ज़्यादा टाइट कर दिया टैपिट। अब इसके अंदर बीच के अंदर ईजीली जा रहा था, ये देखो इसके अंदर भी बीच के अंदर ईजीली जा रहा है। इसके अंदर थोड़ा सा कम जा रहा है, इसको हम थोड़ा सा ढीला करेंगे। और ये तो एकदम परफेक्ट बैठा है, तो अब इसको थोड़ा सा ढीला करते हैं। इसको ज़्यादा टाइट कर दिया, इसको बस थोड़ा सा टाइट कर देंगे, ख़त्म बस, ओके। अब चेक करते हैं कि इसके अंदर बीच के अंदर फिलर गेज जा रहा है या नहीं जा रहा। आप देख सकते हो आराम से जा रहा है फिलर गेज। फोकस करके दिखाता हूँ, ये देखो जा रहा है आराम से फिलर गेज, बस। अब यही है। अब हम स्टार्ट करके देखते हैं टैपिट का साउंड अभी भी आ रहा है क्या, और अगर आ रहा होगा तो फिर तो हम बताते हैं आपको आगे क्या करना है। दोनों बोल्ट एकदम अच्छे से टाइट कर देंगे। अब ज़्यादा आपको दम लगा के भी टाइट नहीं करना है, इन पर हल्की सी एकदम दम लगाना है। अब हम इसको एज़ इट इज़ बंद कर देंगे, ओके। एज़ इट इज़ ऐसे कैसे हम इसको लगा देंगे, पैक कर देंगे और उसके बाद में टंकी वंकी लगा देंगे, सब कुछ लगा देंगे। स्टार्ट करके देखेंगे, चला के देखेंगे अगर टैपिट की आवाज़ तब भी आ रही होगी तो फिर हम इसको खोल के टाइमिंग किट वगैरह सब कुछ चेक करेंगे। और अगर नहीं आ रही होगी तो फिर तो सही हो ही गया अपना, मतलब कि ये टैपिट। अगर टैपिट की आवाज़ आ रही होगी तब भी तो हम इसको वापस खोलना पड़ेगा। बस आज की वीडियो में इतना ही था यार। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। टिल देन स्टे बाय बाय। और आपको वैसे की वैसे ही जैसे खोलना सिखाया था वैसे की वैसे ही आपको पैक करना है। नॉर्मल है यार, टंकी लगा देनी है और सीट लगा देनी है बस, और ये पैनल लगा देना है बस, और कुछ भी नहीं करना आपको। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।